हेलो दोस्तों, ये हमारा पीए एक्टिव स्पीकर एम्पलीफायर है। वो मैंने ठीक कर चुके हैं। तो इसमें जो खराबी थी वो ठीक हो चुकी। इतनी साफ आवाज़ आ रही कि मेरा सॉन्ग्स गाने को मन कर रहा, मगर मैं क्योंकि नहीं गाऊंगा। क्यों नहीं गाऊंगा? क्योंकि वीडियो लंबी हो सकती है। तो वीडियो थोड़ी लंबी है दोस्तों, अंत तक देखना, इसमें बहुत सारा नॉलेज मिलेगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, सवारे पेयरिंग में आपका स्वागत है। तो आज हमारे पास कस्टमर का एक पीए एक्टिव स्पीकर आया है एम्पलीफायर। इसका मॉडल नंबर है Q28NS। तो इसमें क्या दिक्कत है दोस्तों कि ये हमारा चालू ऑन तो हो रहा है, इसमें आवाज़ नहीं आ रही, यानी कि आउटपुट नहीं हो रहा है। ना ब्लूटूथ की आ रही, ना माइक की आ रही, कुछ भी आवाज़ नहीं आ रही। तो इसको हम ओपन कर देखेंगे कहाँ पर कौन सी शॉर्टिंग या फॉल्ट है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो करते हैं स्टार्ट। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर, और एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए दोस्तों, करते हैं स्टार्ट। कैमरा को लगाते हैं। तो दोस्तों हम इसके स्क्रू खोलेंगे। तो दोस्तों करते हैं ओपन। ये हमारी जाली, ये हमारा एक्टिव पीए एम्पलीफायर। तो देख सकते हैं इसमें। तो दोस्तों इसमें क्या प्रॉब्लम है, आवाज़ नहीं आ रही। कस्टमर का बोलना है इसमें आवाज़ नहीं आ रही। तो ऑन तो हो रहा है, इसमें कोई आउटपुट नहीं है। तो चलिए इसको हम चेक करते हैं, आईसी को। आईसी ख़राब तो नहीं। इसमें दोस्तों LA4440 आईसी डली रहती है, जैसे कि दोस्तों ये आपको दिख रही होगी LA4440। ये 12 वोल्ट से ऑपरेट होती है। इसमें 12 वोल्ट की बैटरी रखी रहती है, और इसमें ट्रांसफार्मर भी रखा हुआ है 2 एम्पियर। इसमें है 12 ट्रांसफार्मर। तो इसी द्वारा बैटरी भी चार्ज होती है। दोस्तों ये 7805 है रेगुलेटर। ये ब्लूटूथ मॉड्यूल है, इसको चालू करने के लिए लगा हुआ रहता है। तो देख सकते हैं आप। तो इस आईसी को देखते हैं दोस्तों। ये बहुत हीट हो रही है, गर्म हो रही दोस्तों। तो इसको क्या चेक करना, बहुत गर्म हो रही है, ओवर से ज़्यादा है, हाथ उंगली नहीं रख पा रहा है। तो इसको बाहर निकालते हैं, फिर इसको न्यू डालेंगे। इसको चेक करना कोई ज़रूरी नहीं, गर्म बहुत हीट मार रही है। तो दोस्तों इसको हम बाहर निकालते, ये वाली प्लेट, इसमें हमारी आईसी डली है LX4440, और इसको भी खोलना पड़ेगा। ये तीनों नट खोलने पड़ेंगे। थोड़ी देर बाद हम मिलते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमारी प्लेट बाहर निकल चुकी है। तो इसमें LX4440 आईसी एक ही डली रहती, जो 12 वोल्टेज से ऑपरेट होती है। तो दोस्तों इस आईसी के देखते हैं वोल्टेज कहाँ पर कौन से आ रहे हैं। दोस्तों ये हमारी पेन है जो 1 2 3 और 5 पर साउंड लगा रहता है। तो इसमें कोई आउटपुट नहीं। और ये 1 2 3 4 चौथे नंबर पर रहता है। इसमें 12 वोल्ट प्लस और माइनस यहाँ से जाता है। यहाँ पर देखिए ये 200 पे सेट है मल्टीमीटर है। हम इसके वोल्टेज देखेंगे कहाँ पर कौन से वोल्टेज निकल रहे हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, हमारे 12 वोल्ट आ रहा है, यानी 13। शॉर्ट सर्किट हो रहा है। ये देख सकते हैं साउंड पर 6 वोल्ट, और यहाँ पर दोस्तों नहीं आ रही, यानी कि हमारी आईसी ख़राब है। गर्म भी बहुत हो रही, इसको चेंज ही करना पड़ेगा। चलिए इसको हम चेंज करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, थोड़ा हम इसमें पेस्ट लगा लेते हैं ताकि हमारी
आसानी से निकल जाएगी। तो इस पे पेस्ट हमने लगा दिया है और हम इस पंप द्वारा इस आईसी को निकालेंगे। एक सोल्डर आयरन पंप है, तो देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसको हम सोल्डर पंप द्वारा बाहर क्योंकि ये आईसी का फॉल्ट है, इसलिए ये हीट मार रही। तो आईसी चेंज करने से 100% आईडियो हमारा जो बंद है वो आ जाएगा, आउटपुट निकलने लगेगा। तो गर्म होने से ये वीक हो जाती है, अंदर के जो कंपोनेंट रहते वो शॉर्ट हो जाते हैं। इसलिए मैंने इसको ज़्यादा ज़रूरी चेक करना नहीं समझा। इसको हम बाहर निकाल कर दूसरी डालेंगे। तो चैनल पर एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि हमारे इस चैनल पर रिपेयरिंग के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। डेली पर डे एक वीडियो आपको मिलेगी। देखिए दोस्तों, ये आसानी से निकल चुकी है। ये हमारी बहुत ज़्यादा हीट हो रही थी, इसलिए मैंने ज़रूरी समझा कि न्यू डालना। आप लोग इसके नंबर शायद दिख रहे होंगे, देख सकते हैं। LA4440 यानी कि LA4440 आईसी है। तो इसको हम न्यू डालते हैं, तो देख सकते हैं इसके नंबर। ठीक, ओके। चलिए तो इसको नहीं डालते हैं। तो दोस्तों, जी हमारे पास न्यू आईसी है 4440 LA4440। तो इसको हम इसमें न्यू डालेंगे, क्योंकि ये हमारी बहुत ज़्यादा गर्म हो रही थी। इसको हमने निकाल के न्यू डाल दी। चलिए तो दोस्तों, इसको हम डालते हैं आईसी। ये हमारी दोस्तों फिट हो गई। इसमें हम सोल्डरिंग करेंगे। ये हमारी लग चुकी है, अब इसमें हम सोल्डरिंग करेंगे। क्योंकि दोस्तों इसमें आउटपुट आवाज़ नहीं आ रही थी, कस्टमर का बोलना था कि इसमें आवाज़ बंद है। तो मैंने इसको देखा तो आईसी बहुत ज़्यादा हीट मार रही थी, इसलिए मैंने इसको न्यू डाल रहा। हीट होती है शॉर्ट होने से हीट मार जाती है। चलिए इसको हम सोल्डरिंग करते हैं, फिर इसके बाद आप लोगों को चेक कर दिखाएंगे। तो दोस्तों इसको हम साफ़ करेंगे। सोल्डरिंग हो चुकी है। और ध्यान देने योग्य बात है कि ये हमारी लेगें आपस में शॉर्ट ना हो, न आईसी आपकी तुरंत ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ पर देखते हमारी लेगें सब अलग हैं, कोई जॉइंट नहीं। अच्छी तरह मैंने साफ़ कर ली है। अब हम इसको यहाँ पर फिट करते हैं। अभी हम इसको चेक करते हैं हमारा आउटपुट आने लगा या नहीं। तो दोस्तों मैं इसको चालू करता हूँ ऑन। ये हमारा ऑन हो चुका है। ब्लूटूथ मोड पेयर्ड। तो दोस्तों ये हमारा चालू आईसी ओके हो चुकी है। तो इसको हम फिट करते हैं, थोड़ी देर बाद मिलते हैं। चलिए इसको हम टाइट कर देते हैं ताकि हमारी आईसी हीट ना हो। अभी इसमें दोस्तों हम माइक चेक करेंगे। माइक इसमें टेस्टिंग होगी। अच्छी तरह टाइट करना ताकि हमारी कोई स्क्रू लूज ना हो, क्योंकि हमारी आईसी हीट होती उसी कारण ये शॉर्ट सर्किट ख़राब हो जाती है। चलिए ठीक है, हम इसको अब टाइट करते। तो दोस्तों हम इसको फिट करते हैं, फिर इसको हम माइक चेक करेंगे। ये हमारा लग चुका है। इसमें हम स्क्रू टाइट करेंगे। ये भी फिट हो गए। चलिए इसको हम टाइट करते, फिर इसको हम चेक करेंगे। ब्लूटूथ भी चेक करेंगे, माइक भी चेक करेंगे। तो दोस्तों इसको हम चेक करने जा रहे हैं। ये हमारा चालू हो गया ब्लूटूथ मोड। आप लोग, ये हमारा माइक चालू हो चुका है। हेलो हेलो माइक चेक। हेलो हेलो माइक टेस्ट। हेलो। हाँ, अच्छी सुंदर आवाज़ आ रही, क्योंकि इस पर मैं एक सॉन्ग गाने का मन कर रहा है, मगर मैं अभी नहीं गाऊंगा, क्योंकि
बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। तो दोस्तों ये हमारा चालू हो चुका है, देख सकते हैं ये हमारा माइक है। हेलो हेलो, बहुत सुंदर आवाज़ आ रही। माने किसी सिंगर को अगर ऐसा कोई एक्टिव माइक मिल जाए तो वो कोई भी सॉन्ग्स गा सकता है। मेरा भी मन कर रहा गाने के लिए, मगर मैं अभी नहीं गाऊंगा क्योंकि वीडियो लंबी हो सकती है, लंबी हो जाएगी। तो इसलिए इसको हम चेक कर कर वीडियो समाप्त करते हैं। हेलो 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 माइक टेस्ट, हेलो। चलिए दोस्तों चलते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में। थैंक यू।